बजरी तोतों को हाथ पर कैसे बुलाएं। जी हाँ दोस्तों, बजरी पैरट को अगर आप टेम करना चाहते हैं तो इन्हें टेम करना बहुत ही ज़्यादा आसान होता है। आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि किस प्रकार से आपके बजीज पैरट भी आपके हाथ में आएंगे और वो आपसे बिल्कुल भी नहीं डरेंगे दोस्तों। गाइज, बजीज पैरट एक बहुत ही फ्रेंडली नेचर का बर्ड होता है जो कि हमारे ह्यूमन से इंटरेक्ट होकर हमारे साथ रहने के बाद भी दोस्तों ब्रीडिंग कर लेता है और अपने अंडे बच्चों को हमारे सामने ही पालने लगता है। हमारे सामने ही उनको फीडिंग वगैरह भी कराता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है दोस्तों। और बहुत अच्छे से बर्ड पालता है। बस एक